नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हल्दी अनेक औषधीय और स्वास्थ्य एवं सौंदर्यवर्धक गुणों के कारण सदियों से भारतीय मसालों में प्रमुखता से शामिल है। एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर हल्दी हर किसी के भोजन में शामिल होती है। खांसी जुकाम में दोस्तों हल्दी एक रामबाण दवा है। खांसी में कफ की समस्या होने पर 1 गिलास गर्म दूध में 1/4 चम्मच हल्दी मिलाकर पीना बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों। पुरानी खांसी या अस्थमा के लिए आधा चम्मच शहद में 1/4 टीस्पून हल्दी अच्छी तरह मिलाकर चाटने से दोस्तों बहुत आराम मिलता है। अदरक के आधा चम्मच रस में 1/4 टीस्पून हल्दी ले, थोड़ी सी काली मिर्च और 1 चम्मच शहद मिलाकर मिश्रण बनाएं। इस मिश्रण को गर्म दूध के साथ पीना बहुत ही फायदेमंद है। ध्यान रखें दोस्तों, अदरक के आधा चम्मच रस में 1/4 टीस्पून हल्दी, थोड़ी सी काली मिर्च और 1 चम्मच शहद को मिलाकर मिश्रण बनाकर उपयोग करें दोस्तों। खांसी जुकाम भाग जाएगा। इस मिश्रण को गर्म दूध के साथ पीना बहुत ही फायदेमंद होता है दोस्तों। और ठंड लगने में से अगर जुकाम हो जाता है तो 1 टीस्पून हल्दी को 1 कप गर्म दूध के साथ सेवन करने से जुकाम को आपको तुरंत आराम मिलेगा दोस्तों। कैसी भी खांसी जुकाम है दोस्तों, हल्दी का सेवन आपको बहुत लाभकारी है। मैंने खुद इसका उपयोग किया हुआ है खांसी जुकाम में। जब भी मुझे खांसी जुकाम की दिक्कत हुई है, मैं तो सूखी हल्दी ले लेता हूँ और तुरंत आराम मिलता है। और जो मैंने अभी नुस्खे बताए हैं, इनका अगर आप प्रयोग करोगे तो कैसी भी खांसी जुकाम होगी वो तुरंत भाग जाएगी, ये निश्चित है। दोस्तों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ इसे आप अपने मित्रों से शेयर करें ताकि उनको होने वाली समस्याओं से वे निजात पा सके। आपके कोई भी कमेंट होंगे आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, हम इसका अवश्य रिप्लाई करें। आप इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। धन्यवाद। थैंक यू।